संत असंत वंदना, बंधु संत असज्जन चरना, डहखप्रद उभय बीच कछु बरना, बिछुरत एक प्राण हरि लेहि, मिलत एक दुख दारुण देहि। 2 भावार्थ। अब मैं संत और असंत दोनों के चरणों की वंदना करता हूँ। दोनों ही दत्त देने वाले हैं, परंतु उनमें कुछ अंतर कहा गया है। वह अंतर यह है कि एक संत तो बिछुड़ते समय प्राण हर लेते हैं और दूसरे असंत मिलते हैं तब दारुण दत्त देते हैं। संतों का बिछुड़ना मरने के समान दुखदायी होता है और असंतों का मिलना। 2 उपजहि एक संग जग माही, जल जोग जिमि गुण बिल गाही, सुधा सुरा सम साधु असाधु, जनक एक जग जल्दी अगाधु। 3 भावार्थ। दोनों संत और असंत जगत में एक साथ पैदा होते हैं, पर एक साथ पैदा होने वाले कमल और जोग की तरह उनके गुण अलग अलग होते हैं। कमल दर्शन और स्पर्श से सुख देता है, किंतु जोग शरीर का स्पर्श पाते ही रक्त चूसने लगती है। साधु अमृत के समान मृत्यु रूपी संसार से उबारने वाला और असाधु मदिरा के समान मोह, प्रमाद और जड़ता उत्पन्न करने वाला है। दोनों को उत्पन्न करने वाला जगत रूपी अगाध समुद्र एक ही है। शास्त्रों में समुद्र मंथन से ही अमृत और मदिरा दोनों की उत्पत्ति बताई गई है। 3 भल अनभल निज निज करतुति, लहत सुजस अपलोक विभूति, सुधा सुधा कर सुरसरी साधु, गरल अनल कलिमल सरी व्याधु। 4 गुण अवगुण जानत सब कोई, जो जेहि भाव नीक तेहि सोई। 5 भावार्थ। भले और बुरे अपनी अपनी करनी के अनुसार सुंदर यश और अपयश की संपत्ति पाते हैं। अमृत, चंद्रमा, गंगाजी और साधु एवं विष, अग्नि, कलियुग के पापों की नदी, कर्मनाशा और हिंसा करने वाला व्याध, इनके गुण अवगुण सब कोई जानते हैं, किंतु जिसे जो भाता है उसे वही अच्छा लगता है। 4-5 दोहा। भलो भलाई ही पे लही लही निचाही नीचू, सुधा सराहिया अमृता गरल सराहिया मीचू। 5 भावार्थ। भला भलाई ही ग्रहण करता है और नीच नीचता को ही ग्रहण किए रहता है। अमृत की सराहना अमर करने में होती है और विष की मारने में। 5 चौपाई। खल अध अगुण साधु गुण गाहा, उभय अपार उदधि अवगाहा, तेहि ते कछु गुण दोष बखाने, संग्रह त्याग ना बिनु पहचाने। 1 भावार्थ। दुष्टों के पापों और अवगुणों की और साधुओं के गुणों की कथाएं दोनों ही अपार और अथाह समुद्र है। इसी से कुछ गुण और दोषों का वर्णन किया गया है, क्योंकि बिना पहचाने उनका ग्रहण या त्याग नहीं हो सकता। 1 भलेउ पोत सब विधि उपजाए, गनि गुण दोष वेद बिल गाए, कहे ही वेद इतिहास पुराना, विधि प्रपंचु गुण अवगुण साना। 2 भावार्थ। भले बुरे सभी ब्रह्मा के पैदा किए हुए हैं, पर गुण और दोषों को विचार कर वेदों ने उनको अलग अलग कर दिया है। वेद, इतिहास और पुराण कहते हैं कि ब्रह्मा की यह सृष्टि गुण अवगुणों से सनी हुई है। 2 दुख सुख पाप पुण्य दिन राति, साधु असाधु सुजाति कुजाति, दानव देव ऊंच अरु नीचू, अमा सुजीवनु माहुरु मीचू। 3 माया ब्रह्म जीव जगदीसा, लच्छी अलच्छी रन कावनीसा, काशी मग सुरसरी क्रमनासा, मरु मोव महिदेव गवासा। 4 सर्ग नरक अनुराग बेरागा, निगमागम गुण दोष बेभागा। 5 भावार्थ। दक्ष सुख पाप पुण्य दिन रात, साधु असाधु सुजाति कुजाति, दानव देवता ऊंच नीच, अमृत विष, सुजीवन सुंदर जीवन, मृत्यु माया ब्रह्म, जीव ईश्वर, संपत्ति दरिद्रता, रंक राजा, काशी मगध, गंगा कर्मनाशा, मारवाड़ मालवा, ब्राह्मण कसाई, स्वर्ग नरक, अनुराग वैराग्य, ये सभी पदार्थ ब्रह्मा की सृष्टि में हैं। वेद शास्त्रों ने उनके गुण दोषों का विभाग कर दिया है। 3-5 दोहा। जड़ चेतन गुण दोषमय विश्व कीन्ह करता, संत हंस गुण गहही पे परिहरी बारी विकार। 6 भावार्थ। विधाता ने इस जड़ चेतन विश्व को गुण दोषमय रचा है, किंतु संत रूपी हंस दोष रूपी जल को छोड़कर गुण रूपी दूध को ही ग्रहण करते हैं। 6 चौपाई। अस विवेक जब देई विधाता, तब तजी दोष गुण ही मनुराता, काल स्वभाव करम बरियाई, भलेउ प्रकृति बस चुकी भलाई। 1 भावार्थ। विधाता जब इस प्रकार का हंस का सा विवेक देते हैं,
तब दोषों को छोड़कर मन गुणों में अनुरक्त होता है। काल स्वभाव और कर्म की प्रबलता से भले लोग साधु भी माया के वश में होकर कभी कभी भलाई से चूक जाते हैं। 1 सो सुधारी हरिजन जिमि लेहि, दली दुख दोष विमल जसु देहि, हलऊ करही भल पाई सुसिंधु, मिटाई न मलिन स्वभाव अभंगु। 2 भावार्थ, भगवान के भक्त जैसे उस चूक को सुधार लेते हैं और दक दोषों को मिटाकर निर्मल यश देते हैं, वैसे ही दुष्ट भी कभी कभी उत्तम संग पाकर भलाई करते हैं, परंतु उनका कभी भंग न होने वाला मलिन स्वभाव नहीं मिटता। 2 लखी सुबेश जग बंचक जेव, बेश प्रताप पूजे ही तेव, उभर ही अंत न होई निबाहु, कालने में जिमी रावण राहु। 3 भावार्थ, जो वेशधारी ठग हैं, उन्हें भी अच्छा साधु का सा वेश बनाए देखकर वेश के प्रताप से जगत पूजता है, परंतु एक न एक दिन वे छोड़ ही जाते हैं, अंत तक उनका कपट नहीं निभाता, जैसे कालनेमी रावण और राहु का हाल हुआ। 3 किया कुबेशु साधु सन्मानु, जिमी जग जामवंत हनुमानु, हानि कुसंग सुसंगति लाहु, लोकहु वेद विदित सब काहू। 4 भावार्थ, बुरा वेश बना लेने पर भी साधु का सम्मान ही होता है, जैसे जगत में और का हुआ। बुरे संत से हानि और अच्छे संत से लाभ होता है, यह बात लोक और वेद में है और सभी लोग इसको जानते हैं। 4 गगन चढ़ाई रज पवन प्रसंगा, कीचही मिलई नीच जल संगा, साधु असाधु सदन सुख सारी, सुमिर ही राम देही गनी गारी। 5 भावार्थ, पवन के संग से धूल आकाश पर चढ़ जाती है और वही नीच नीचे की ओर बहने वाले जल के संग से कीचड़ में मिल जाती है। साधु के घर के तोता मैना राम राम सुमिरते हैं और असाधु के घर के तोता मैना गिन गिन कर गालियां देते हैं। 5 धूम कुसंगति कारिक होई, लिखिया पुराण मंजू मसी सोई, सोई जल अनल अनिल संधाता, होई जलद जग जीवन दाता। 6 भावार्थ, कुसंग के कारण धुआं कालिक कहलाता है, वही धुआं सुसंग से सुंदर स्याही होकर पुराण लिखने के काम में आता है, और वही धुआं जल अग्नि और पवन के संग से बादल होकर जगत को जीवन देने वाला बन जाता है। 6 दोहा, ग्रह भेजर्ष जल पवन पट पाए कुजोग सुजोग, होही कुबस्तु सुबस्तु जग लखी सुलक्षण लोग। 7 का भावार्थ, ग्रह औषधि जल वायु और वस्त्र ये सब भी कुसंग और सुसंग पाकर संसार में बुरे और भले पदार्थ हो जाते हैं। चतुर एवं विचारशील पुरुष ही इस बात को जान पाते हैं। 7 का सम प्रकाश तम पाक दुहु नाम भेद विधि कीन, ससी शोषक पोषक समुझी जग जस अपजस दीन। 7 का भावार्थ, महीने के दोनों पखवाड़ों में उजियाला और अंधेरा समान ही रहता है, परंतु विधाता ने इनके नाम में भेद कर दिया है, एक का नाम शुक्ल और दूसरे का नाम कृष्ण रख दिया। एक को चंद्रमा का बढ़ाने वाला और दूसरे को उसका घटाने वाला समझकर जगत ने एक को सुयश और दूसरे को अपयश दे दिया। 7 का जो तमने अमारो वीडियो पसंद आयो हो तो वीडियो शेयर करें, लाइक करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।